फ्रेंड्स, मेरे एक सब्सक्राइबर हैं और आपने कमेंट बॉक्स में पूछा कि स्मीट इन विद क्या है, यानी स्पोकन इंग्लिश में हम स्मीट इन विद को कैसे बोलें। तो आइए फ्रेंड्स, इस शानदार लेसन की शुरुआत करते हैं। बहुत मजेदार लेसन है क्योंकि यह हमारे डेली लाइफ से जुड़ा हुआ है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें ताकि मेरा लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो आइए फ्रेंड्स, इस लेसन की शुरुआत करते हैं। सब्जेक्ट इज आरम प्लस स्मीटन विद का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हमको कहना हो प्यार में डूब जाना या इश्क में डूब जाना, मोहब्बत में डूब जाना। जैसे अगर आपको कहना हो वह उसके प्यार में डूब गया है या वह उसके इश्क में डूबा हुआ है, तो फ्रेंड्स इस तरह के सेंटेंसेस जहां आप कहते हैं प्यार में डूबा हुआ होना या इश्क में डूबा हुआ होना, तो इस तरह के सेंटेंसेस को बोलने के लिए स्मीटन विद का इस्तेमाल करेंगे। जैसे कि मैंने यहां पर एक एग्जांपल लिखा हुआ है, ही इज स्मीटन विद हर। तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि स्मीटन विद मींस उसके इश्क में डूबा हुआ है, उसके प्यार में डूब गया है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आपको स्मीटन विद का मतलब समझ में आया। आइए फ्रेंड्स, कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं ताकि आप इस टॉपिक को शानदार तरीके से समझ सके। मेरा दोस्त उसके प्यार में डूबा हुआ था। तो फ्रेंड्स, इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे माई फ्रेंड वॉज स्मीटन विद हर, यानी मेरा दोस्त उसके इश्क में स्मीटन विद था, यानी डूबा हुआ था या डूब गया था। वह मेरे इश्क में डूबी हुई थी। तो फ्रेंड्स, इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे सी वॉज स्मीटन विद मी, यानी वह मेरे इश्क में डूबी हुई थी या वह मेरे प्यार में डूब गई थी। सलमान कटरीना के प्यार में डूबा हुआ था। तो फ्रेंड्स, इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे सलमान वॉज स्मीटन विद कटरीना। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आपको यह टॉपिक शानदार तरीके से समझ में आया कि जब आपको कहना हो इश्क में डूबा हुआ है या इश्क में डूबा हुआ था या प्यार में डूबा हुआ है या प्यार में डूबा हुआ था। फ्रेंड्स, अगर आपको ये टॉपिक शानदार तरीके से समझ में आया तो क्या इस टॉपिक पर दो सेंटेंसेस कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं? दो सेंटेंसेस कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें ताकि मैं देख सकूं कि आपने सही सीखा या गलत। फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे लेसन के साथ, तब तक के लिए बाय।